बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अक्सर औक़ात किसी भी बाइक के गियर ट्रांसमिशन से आवाज़ आने लग जाती है। उस आवाज़ आने की दो तीन वजूहत होती हैं। एक तो गियर ड्राइवर जो हैं वो ख़राब हो जाएं तब आवाज़ आती है, गियर ड्राइवर टूट जाएं तब भी आवाज़ आती है, या फिर ट्रांसमिशन के कोई बैरिंग ख़राब हो जाएं तो तब भी यही प्रॉब्लम होती है। लेकिन अगर आप ये सारी चीज़ें रिप्लेस भी कर दें फिर भी एक आवाज़ जो है वो ख़त्म नहीं होती। उसका रीज़न होता है जब आपकी बाइक का शिफ्ट फोर्क जो है वो डैमेज हो जाए तो आपकी बाइक के गियर जो हैं आप ट्रांसमिशन रिप्लेस कर दें, बैरिंग रिप्लेस कर दें, शाफ्ट रिप्लेस कर दें, सब कुछ रिप्लेस कर दें। जब तक आपने शिफ्ट फोर्क रिप्लेस नहीं करना उस वक्त तक आपकी बाइक के गियर ट्रांसमिशन की आवाज़ जो है वो ख़त्म नहीं होगी। तो ये चीज़ें आपने उस वक्त ध्यान में रखनी होती हैं जब आप इंजन जो है वो रीबिल्ड करवा रहे हों। अगर इन चीज़ों को आप इग्नोर कर देंगे तो आपको हो सकता है इसी एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से दोबारा इंजन खुलवाना पड़ जाए। अभी आपको ये शिफ्ट फोर्क जो है रिप्लेस करके दिखाते हैं कि इसको रिप्लेस कैसे किया जाता है। अब ये जो शिफ्ट फोर्क है यहाँ से टोटली डैमेज है, यहाँ से डैमेज है और इस जगह पे आप देख सकते हैं निशान आ गया। इस वजह से हम इसको रिप्लेस कर रहे हैं। अब इसको रिप्लेस करने के लिए इसकी बैक साइड पे एक लॉक लगा होता है। इस लॉक को आप किसी भी स्पोक की मदद से बआसानी निकाल सकते हैं। ये लॉक हमने शिफ्ट फोर्क से रिमूव कर लिया। अब इसके अंदर यहाँ पे एक अदद पिन होती है, ये पिन, इस पिन को निकालना है। इस पिन को आपने निकाल लेना है। जब आप इस पिन को निकाल लेंगे तो ये जो शिफ्ट फोर्क है बआसानी निकल जाएगा। अब ये शिफ्ट फोर्क जो है हमने रिमूव कर लिया है। अब न्यू शिफ्ट फोर्क जो है आपको क्रॉनलिफॉन कंपनी में बहुत ही अच्छी कंपनी का मिल जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है फिंगर CD70F। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है और कीमत जो है वो भी इंतहाई मुनासिब होती है। अब हम इसको रिमूव कर लेते हैं। अब ये शिफ्ट फोर्क जो है हमने फ़िट कैसे करना है, बस आपने एक चीज़ का ही ख्याल रखना है कि ये जो शिफ्ट फोर्क है इसके अंदर जाम ना हो। उसके बाद इसकी पिन हमने वापस लगानी है। पिन फिट करने के बाद इसका लॉक जो है वो आपने वैसे ही फिट कर देना है। अब ये शिफ्ट फोर्क जो है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमने फ़िट कर लिया है। अब ये गियर ड्रम जो है वो 100% रेडी है। अब इसको बाइक में फ़िट किया जा सकता है। अब आप इस न्यू वाले गियर शिफ्टर की यहाँ पे अगर जो चेक करेंगे ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से है। अदरवाइज़ अगर ये घिस जाए तो ड्राइवर के अंदर एक्स्ट्रा फ्री प्ले हो जाती है और एक ड्राइवर जो है दूसरे ड्राइवर के साथ उस वक्त अटैच होता है जब उसको अटैच नहीं होना चाहिए और इसी वजह से नॉइस जो है वो पैदा होती है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।